نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد الثياب شديد بياض الثياب وشديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه قال يا محمد أخبرني عن الإسلام قال أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدًا عبده ورسوله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا إلى آخر الحديث صدق رسول النبي الكريم. محترم بزرگو اور دوستو, اصل تو ہمارا عنوان چل رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی زندگی کے وہ پہلو جس میں ہمارے لیے اور پوری امت کے لیے بہت ساری نصیحتیں اور بہت سارے زندگی کے راز چھپے ہیں. اسی دوران میں نے پچھلے ہفتے ایک حدیث عرض کی تھی اور اس حدیث کو ام الاحادیث کہا جاتا ہے, اور میں نے عرض کیا تھا کہ جس طریقے سے پورے قرآن کریم کا نچوڑ سورہ فاتحہ ہے, ایسے ہی احادیث کے ذخیرے کا نچوڑ حدیث جبرائیل ہے, جس میں پانچ سوالات قائم کیے تھے کہ جو ہر مسلمان کو جاننا بے حد ضروری ہے, ان کے سوال اور ان سوالوں کے جواب ہمیں آنے چاہیے. اس میں سے پہلا سوال یہ تھا کہ اسلام کیا ہے اور مسلمان کس کو کہتے ہیں. دوسرا سوال یہ تھا کہ ایمان کیا ہے اور مومن کس کو کہتے ہیں. تیسرا سوال یہ تھا کہ احسان کیا ہے اور محسن کس کو کہتے ہیں. چوتھا سوال یہ تھا کہ قیامت کب آئے گی, اور پانچواں سوال یہ تھا کہ قیامت کی نشانیاں کیا ہیں. میں نے عرض کیا تھا کہ آقائے نامدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آخری لمحات اور آخری پڑاؤ میں آقائے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا تھا کہ آپ میں سے یعنی صحابہ میں سے جو شخص چاہے مجھ سے سوال کر سکتا ہے, تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی شخص کے ذہن میں اسلام کو لے کر, ایمان کو لے کر یا کسی اور مسئلے کو لے کر کوئی ذہنی ٹینشن اور دباؤ ہو اور وہ مجھ سے محض شرم کی بنیاد پر, حیا کی بنیاد پر یا ادب اور احترام کی بنیاد پر نہیں پوچھ پایا, اور میرے اس دنیا سے رحلت کر جانے کے بعد, کوچ کر جانے کے بعد کہیں وہ سوال اس کو پریشان نہ کرے. آپ نے اعلان فرما دیا, جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا کہ آپ کی زندگی کا جو آخری پڑاؤ ہے اس کو ہم تاریخ کے اعتبار سے بھی ذہن نشین کریں گے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ جو حدیث جبرائیل ہے یہ کب آئی؟ جب آپ حجت الوداع کر کے واپس آئے ہیں. میں نے عرض کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مہینے کے اعتبار سے 25 ذیقعدہ کو آپ حج کے ارادے سے مدینۃ المنورہ سے مکے کے لیے نکلے, وہاں پر آپ 4 تاریخ کو پہنچے ہیں. 4 کے بعد 10 تاریخ تک آپ نے پورا حج کیا ہے, اور 10 سے لے کر 13 تک آپ نے رمی کی ہیں, اور 13 کے بعد 14 تاریخ میں پھر آپ نے مدینۃ المنورہ کی طرف رحلت کا ارادہ فرمایا. آپ کوچ کر گئے, اور وہاں سے 21 ذوالحجہ کو آپ مدینۃ المنورہ سے پہلے جو میقات ہے ذوالحلیفہ وہاں تشریف لائے, 21 ذوالحجہ. اب ہم اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو تاریخ کے اعتبار سے جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہمیں عربی مہینے تھوڑے بہت یاد ہوں. تھوڑے بہت کیا, 12 مہینوں کے 12 نام ہوتے ہیں, کیونکہ آقا نامدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی آپ کو ہجری اعتبار سے سمجھنی پڑے گی. آج اسلم کے جو آج یہ اردو مہینے جن کو کہا جاتا ہے ان کی شروعات ہوتی ہے محرم سے,
यानी आपका इस्लामी महीना पहला मुहर्रम का महीना है। इस मौजू पर मैं पहले भी बयान कर चुका हूँ। तो चूंकि आप सल्लम की ज़िंदगी समझनी है तो इस्लामी आपको कैलेंडर भी थोड़ा बहुत आना चाहिए। मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउस सानी, जमादुल अव्वल, जमादुस सानी, रजब, शाबान, रमज़ान और उसके बाद आता है शव्वाल, ज़िलक़ादा, ज़िलहज। यानी आप सल्लम जिस महीने में वापस मदीना तशरीफ़ लाए हैं वो इस्लामी कैलेंडर के एतबार से आखिरी महीना है और उसके बाद मुहर्रम शुरू होने वाला है। यानी आप सल्लम का जो नया साल शुरू हो रहा है एक महीने के बाद। अब हम इस एतबार से हम अपनी तारीख को आप समझते हैं। आप सल्लम पर हज कौन से साल में फ़र्ज हुआ, कौन सी हिजरी में? मैंने अर्ज़ किया था 9 हिजरी में आप पर हज फ़र्ज हुआ। 10 हिजरी में आप सल्लम ये हज फरमा रहे हैं और 10 हिजरी का आखिरी महीना है ये। अब मैं कह रहा हूं कि अगले महीने यानी मुहर्रम आने वाला है। बकरीद के बाद क्या आता है? मुहर्रम आता है। तो ज़िलहिज्जा के बाद मुहर्रम आने वाला है, मतलब ये 10 हिजरी जिसमें आप सल्लम हज फरमा रहे हैं एक महीने के बाद ये साल मुकम्मल होने वाला है और 11 हिजरी चालू होने वाली है। मैंने आपको ये क्यों समझाया उसकी वजह बाद में बताऊंगा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 21 ज़िलहिज्जा को तशरीफ ले आए हैं ज़ुलहुलैफा में। वहां से आप मदीना तशरीफ ले गए। मदीने में चंद दिन गुजरे हैं। मुहद्दिसीन की माने तो ये जो हदीस है जिब्राइल है ये इन्हीं अय्याम में नाजिल हुई है। यानी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने ये दीन हमें जो सिखाया है वो आप सल्लम की ज़िंदगी के आखिरी लम्हात में। इसी तरीके से 10 ज़िलहिज्जा यानी ज़िलहिज्जा जो 10वां महीना है उसके लास्ट में जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। अब आप सल्लम को दुनिया से रहलत भी फरमानी है, टाइम बहुत कम है चूँकि इसके बाद 11 हिजरी शुरू होने वाली है। मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल और आप सल्लम की जो वफ़ात हुई है वो कब हुई है? 12 रबीउल अव्वल को। इस एतबार से आप देखें कि अब से यानी हज के महीने के बाद कितने महीने रह गए ज़िंदगी के? अब 3 महीने रह गए हैं। इस महीने के चंद दिन रह गए तो 3 महीने तकरीबन आप सल्लम की ज़िंदगी के अभी बाकी हैं। दुनिया भी ज़िंदगी के 3 महीने तकरीबन बाकी हैं। इन 3 महीनों में आपकी नसीहतें हमें समझनी होंगी। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहला काम यह है कि आप सल्लम यहाँ पर बैठे हुए हैं। एक आदमी आ रहा है जो नहायत खूबसूरत भी है, जिसके हालात बता रहे हैं कि ये सफ़र पर नहीं है और जिसके चेहरा ये बता रहा है कि ये मदीने का भी नहीं है और आकर के वो बड़े अदब और एहतराम से आपके सामने बैठा हुआ है। अब उसके सवाल जवाब का सिलसिला शुरू हो रहा है। पहले सवाल और उसका जवाब मैं पिछले हफ्ते में दे चुका हूँ कि इस्लाम क्या है और मुसलमान किसको कहते हैं। अब दूसरा सवाल वो कर रहा है, अखबिरनी अनिल ईमान। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ये बताएं कि ईमान किसको कहते हैं? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, अन तुमिन बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही व अन तुमिन बिल कद्रि खैरिही व शर्रिही। आप सल्लम ने तकरीबन 5 चीज़ों का जिक्र फरमाया कि ईमान का मतलब है बगैर देखे, बगैर सोचे, बगैर समझे जो मैंने चीज़ें जिक्र की हैं उनको मान लो और मानना ही नहीं बल्कि दिल की गहराइयों में उनको जगह दो। अगर दिल की गहराइयों में उसकी जगह है तो इन चीज़ों को मानने के बाद तुम मोमिन कहलाओगे। इस्लाम के लिए और मुसलमान होने के लिए वो चीज़ें ज़रूरी थी जो पिछली मर्तबा 5 चीज़ें जिक्र की गई थीं। नंबर 1 कलमा पढ़ना, नंबर 2 नमाज पढ़ना, नंबर 3 ज़कात देना, नंबर 4 हज अदा करना। उसमें शर्त क्या थी? शर्त ये थी कि कलिमा ज़बान से भी कहा जाए और दिल के इकरार के साथ भी कहा जाए। तो उसे 2 हमने शिकें मान ली थी। इस एतबार से 5 चीज़ें जिक्र की हैं। अब इसमें आप सल्लम ने जो चीज़ें जिक्र की हैं कि अगर मोमिन कहलाना है तो आपको इन चीज़ों को दिल की गहराइयों से मानना पड़ेगा। नंबर 1 अल्लाह को मानना होगा।
अब अल्लाह को मानने के लिए हम कहेंगे भाई हम तो अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह पर हमारा ईमान है, अल्लाह को उसकी ज़ात और सिफात के एतबार से जो उसकी शर्तें हैं उन तमाम शर्तों को मद्देनज़र रखते हुए अल्लाह पर ईमान लाना ज़रूरी है। अब एक बंदा ये तो कह रहा है अपनी ज़बान से कि मैं अल्लाह को मानता हूँ, लेकिन अपने आमाल से ये नहीं कह रहा कि वो अल्लाह को मानता है। उसे ऐसा लगता है कि अगर मैं बीमार हो जाऊँगा तो फलां साहब के पास चला जाऊँ तो मुझे शिफा मिल जाएगी। वो ये कह रहा है कि साहब मैं बीमार हो जाऊं फला डॉक्टर के पास चला जाता हूं तो बस एक जादू की तरह उनके हाथ से मुझे शिफा मिल जाती है। हालांकि बाज़ उलमा ने कहा है कि अगर कोई शख्स ये कहे कि मुझे फला डॉक्टर की दवा से शिफा मिल गई, फरमाया कि इस शख्स ने भी शिर्क खफी कर लिया। वजह उसकी ये है कि अल्लाह तो ये चाहता है कि बंदा मुझसे बीमारी में ये कहे कि अल्लाह बीमारी भी तेरे तरफ से आई है शिफा भी तू देगा, और बंदा इसके बरक्स कह रहा है कि बीमारी तो अल्लाह ने दी, अल्लाह ने मुझे बीमार कर दिया और शिफा किस साहब ने दी, फला डॉक्टर और फला हकीम साहब ने दी। अल्लाह को ये चीज़ नापसंद है कि जब मैं ही सब कुछ कारसाज हूँ तेरा तो फिर शिफा देने वाला फला डॉक्टर कैसे हो गया। हुज़ूर पाक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया अल्लाह पर ईमान। अभी एक मैंने पिछली मर्तबा शायद वो वाकया जिक्र नहीं किया, एक जगह पर एक साइंसदा मुसलमान तकरीबन वो केरल का रहने वाला था, मैंने बाज़ अहबाब को वो सुनाया था, उसका मानना ये था कि अल्लाह कोई चीज़ नहीं है, नाउज़ बिल्ला। अल्लाह को पहचानेंगे कैसे आप? अल्लाह को पहचानने का तरीका सिर्फ इतना है कि आप उसकी कुदरतों पर नज़र करें। अल्लाह कोई छोटी सी चीज़ नहीं है कि आपको फौरन समझ में आ जाए, आपको दिखाई देने लगे, आप ये शर्त रखें कि हम अल्लाह को देखेंगे तो फिर ईमान लाएंगे। अल्लाह कहता है मेरी कुदरत देखो, मैंने तुम्हारा जिस्म बनाया, मैंने तुम्हारी बॉडी बनाई, उसके अंदर रूह डाली, कितने लोग बच्चे जनते हैं, कितनी औरतें, लेकिन वो पैदा होते हैं तो उनके अंदर तुम्हारी तरह जान नहीं होती। इसका मतलब ये है कि लोथड़े के अंदर जान डालने वाले भी कोई कुदरत है, जिस लोथड़े को चाहती है जिंदा चलता हुआ इंसान बना देती है और जिसको चाहती है वो लोथड़े को मुर्दार बना देती है। इसी कुदरत का नाम तो अल्लाह है। अल्लाह को अपनी उसकी कुदरत से पहचाने। कहीं पर अल्लाह तबारक व तआला ने यूनान को तबाह किया है, जब इंसान अपनी इंसानियत से बढ़कर के खुदाई का दावा करने लगता है, उसे लगता है कि मैं सब कुछ और मेरा टैलेंट सब कुछ है, तो ऐसी कौमों के असरात आपको मिलेंगे। बहुत सारे अजाइबात, दुनिया में एक महकमा है जो अजाइबात को तलाश करता है, वो समंदरों के अंदर लोगों ने खोज की कि एक बड़ा शहर मालूम होता है जो हजारों साल पहले यहाँ पर आबाद था। मैं अभी देख रहा था, कुछ मेरे पास क्लिप आई जिसके अंदर पता चल रहा था कि पाकिस्तान में एक ऐसी जगह है कि जहाँ पर खुदाई की गई पार्टीशन से पहले, तो वहां पर कुछ खंडरात मिले, उसके अंदर कुछ ऐसे आसार मिले जिससे पता चलता है यहां कोई कौम आबाद थी और जो बड़ी तमद्दुन वाली जिंदगी जी रही थी। उन लोगों के यहां पर दो मंजिल और तीन मंजिल मकान भी असरात से मालूम हो रहे थे उस दौर में, जो अब से 3000 साल पहले या 4000 साल पहले। 3 मंजिल और 4 मंजिल मकान का बनाना अभी चंद सालों से हम देख रहे हैं कि लोग दूसरी मंजिल बनाते हैं, बल्कि आप ज्यादा दूर ना जाएं, 40 साल पहले की आप तारीख अपने यहां की दोहरा लें, लोग 2 मंजिल बनाते हुए डरते थे कहीं ऐसा ना हो दब ना जाए इसके अंदर। शहरों से हटकर के गांवों में आप तसव्वुर करके देखें, आज भी कुछ ज़हनियत वाले ऐसे मिल जाएंगे जो 2 मंजिल पर रहना पसंद नहीं करते, उन्हें डर लगता है। अब 4000 साल पहले अगर कोई इंसान ऐसा है जो अपने पहाड़ों के अंदर तलाश करके अपने घर बना रहा है, तो बताइए कितने अकलमंद होगा। उस दौर में अगर अपने मकान पर दूसरा मकान बना रहा है, इस बात की अलामत है कि उसके पास अकल बहुत है। लेकिन अजाइबात को देखने वाले ये कहते हैं कि इन पर कुदरत का अजाब आया था, वरना कोई कौम यूं ही जमीन के अंदर नहीं धस जाती। इससे मालूम होता है कि अल्लाह की कुदरत और उसका निज़ाम ये है कि जब इंसानियत
अल्लाह को भूल जाती है तो अल्लाह अपनी कुदरत दिखाता है, जलजले आते हैं, सैलाब आते हैं और पूरी की पूरी बस्तियों को तबाह नेस्त नाबूद कर देते हैं। अल्लाह कहता है यही तो मेरी कुदरत है, इसी से मैं तुम्हें तुम्हारे पहचान में आऊँगा, तुम्हारे दिलों में आऊँगा, मैं खुद नहीं आऊँगा। एक कौम थी बनी इसराइल जिसका कुरान में बारहा जिक्र है, उसने कहा था मूसा अलैहिस्सलाम से कि हम अल्लाह को देखना चाहते हैं, तुम बार बार कहते हो कि अल्लाह एक कुदरत है, अल्लाह हमारा मालिक है, हमारा खालिक है, हम कैसे मान लें मूसा, हमने तो अल्लाह को कभी देखा नहीं है, हम तो ये जानते हैं ये फलां साहब हैं, इनका नाम फलां है, इन्हें हम मानते हैं क्योंकि ये साहब का मुजस्समा हमारे सामने। उन्होंने मुतालबा किया, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम डर गए और कांप गए, कहने लगे तुम क्या सवाल कर रहे हो, अल्लाह को देख कर के ईमान लाओगे? ईमान तो नाम ही इस बात का है कि अल्लाह को बगैर देखे मान लेना, यही तो ईमान है। अगर देख कर के किसी चीज को मानोगे वो मुशाहदा कहलाएगा, वो ईमान नहीं कहलाएगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम डर गए और कहा कि ये सवाल मत करो। उन्होंने कहा नहीं मूसा, अगर तुम वाकईतन अपने दीन में हमें लाना चाहते हो तो अल्लाह को एक झलक हमें दिखला दो। अब मैं आपको इसकी मिसाल देता हूं, अगर कोई शख्स है, अब ये समझिए ये सवाल सही है या बेहुदा है। ईमानी एतबार से तो आप अभी भी कह देंगे कि ये बेहुदा है, लेकिन अकल के एतबार से भी ये सवाल बेहुदा है। अल्लाह का ये कानून है कि अल्लाह की तजल्लियात दुनिया में जाहिर नहीं हो सकती, क्योंकि दुनिया के अंदर इतनी कैपेसिटी है ही नहीं, इतनी कुव्वत है ही नहीं कि अल्लाह के नूर को और उसकी तजल्लियात को बर्दाश्त कर सके। एक मिसाल है, एक साहब के पास छोटा सा मोबाइल है, नोकिया का, वो छोटा वाला आता है नंबरों वाला। आप उन्हें फोन करते हैं कि साहब मैं फलां इब्ने फलां बोल रहा हूं, हमारी आपकी फलां जगह मुलाकात हुई थी, मैं आपको जानता हूं और आप भी मुझे जानते हैं। ये आदमी कहता है कि साहब मुझे क्या पता आप कौन बोल रहे हैं, आप मुझे वीडियो कॉलिंग कीजिए तब मैं आपको पहचान पाऊंगा। अब वो आदमी जानता है इसके पास है छोटा सा मोबाइल नोकिया का नंबरों वाला, जिसके अंदर फंक्शन ही नहीं है कि वीडियो कॉलिंग आप कर सकें, और वो जिद कर रहा है कि साहब मुझे तो आप वीडियो कॉलिंग कीजिए। अब ये आदमी समझा रहा है कि साहब आपके मोबाइल में वो कैपेसिटी नहीं है कि मैं आपको वीडियो कॉलिंग करूं, क्योंकि आपका मोबाइल सादा है, उसके अंदर नहीं आ सकता है मेरा फोटो और मेरी तस्वीर और वीडियो कॉलिंग नहीं हो सकती। अब आदमी जिद करने लगे कि साहब ताकत हो या नहीं हो, मुझे तो मेरे मोबाइल में तुम्हारी तस्वीर देखनी है। अब इस आदमी को क्या कहेंगे आप? जाहिर सी बात है बेवकूफ है, जब उस मोबाइल में वो फंक्शन ही नहीं, वो कैफियत नहीं, वो उसके अंदर क्वालिटी नहीं, तो ऐसी सूरत में वो सवाल करना ही बेहुदा है। अल्लाह फरमाता है मेरी जात हर ऐब से पाक है, हर ऐब से पाक है, ना अल्लाह का कोई हाथ है, ना अल्लाह का कोई पैर है, ना अल्लाह का कोई सर है। इसलिए कि अगर हाथ मान लिया जाता तो हाथ में कभी दर्द भी हो सकता है, और अल्लाह पाक दर्दों से पाक है, वो तो लोगों को अपनी मखलूकात को दर्दों से निकालता है। अगर अल्लाह का सर मान लिया जाए तो सर में कभी ना कभी तकलीफ होती है। अंबिया इकराम, अभी मैं जिक्र करूँगा अकाए मदनी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि नबी होने के बावजूद, अल्लाह के मग़फूर और माफू अनु होने के बावजूद, नबी पाक सल्लम के सर में कभी कभी तकलीफ हुआ करती थी, पेट में भी तकलीफ होती थी। नबुवत के बावजूद अगर वो सर मौजूद है तो तकलीफ होगी, अगर अल्लाह का सर मान लोगे उसमें तकलीफ होना लाजमी है। और अगर अल्लाह के सर में तकलीफ हो रही है तो अल्लाह कहता है मेरी तो कुदरत ही वो है जो हर ऐब से पाक है, तो फिर अल्लाह अल्लाह ही नहीं रहेगा। वो अल्लाह की कुदरत तो वो है जो हर ऐब से पाक है, हर उज्व से पाक है। अब बनी इसराइल ने तो सवाल कर दिया, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने तूर पर जाकर बड़े डरते डरते कहा ए अल्लाह बस एक सवाल है, हालांकि अल्लाह तो जानता है कि मूसा क्या सवाल लेकर के आए, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम डरते हुए कह रहे हैं अल्लाह अगर आप इनकी ये बात मान ले तो शायद ये लोग ईमान ले आए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने जवाब दिया कि मूसा तुम यकीनन अपनी तरफ से तो सवाल लाए नहीं हो, ये सवाल तुम्हारी कौम का है। अब डायरेक्टली आकर मूसा अलैहिस्सलाम को ये कह दिया जाए कि जाके मना कर दो तो उन्हें तो एक शोशा मिल जाएगा कि साहब देखो तुम कोई नबी अभी नाउजुबिल्ला नहीं हो, तुम्हारा कोई खुदा और कोई तुम्हारा अल्लाह नहीं है। अल्लाह पाक चूंकि हमारा खालिक है, हमारी फितरत को वो हमारे बनाने से पहले जानता है,
अल्लाह पाक ने उनको कहा, मूसा तुम जाओ और जाकर के कह दो कि फला पहाड़ पर अल्लाह का नूर नाजिल होगा, तूर पर नूर नाजिल होगा, अगर तुमने उस नूर पर अपनी आंखें ठहरा ली तो अल्लाह तुम्हें दिखाई देगा, और अगर वो नूर बर्दाश्त नहीं कर सके तुम तो उसके बाद सवाल मत करना। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसे ही बात आकर के नकल कर दी कि अल्लाह पाक तुम्हें अपना दीदार कराएगा, लेकिन शर्त यह है कि उससे पहले इस पहाड़ पर तूर पर अल्लाह की तजल्लियात यानी नूर नाजिल होगा, अगर तुम्हारी आंखें उस पर ठहर गई तो अल्लाह का दीदार तुम्हारे लिए पक्का है। उन्होंने कहा साहब हमें मंजूर है। अब हुआ क्या, कुरान करीम यह कहता है कि उस पहाड़ पर जब अल्लाह की तजल्लियात नाजिल हुई ना पहाड़ बर्दाश्त कर सका और ना वो लोग बर्दाश्त कर सके, तकरीबन 70 लोग गए थे उस रोशनी और अल्लाह के तजल्लियात और नूर को देखते ही सब के सब बेहोश नहीं, सब मर गए। छोटे से मोबाइल में बड़े बड़े फंक्शन तलाश कर रहे हो, बेवकूफ हो, नादान हो। अल्लाह ने जब मुतायन कर दिया कि दुनिया और छोटा सा गोला है दुनिया, ये तो साइंस भी आज कहती है, इस जैसे बेशुमार गोले अल्लाह ने बनाए, तो इन सारे गोलों को बनाने वाला जाहिर सी बात है इन सबसे बाला तर है, इनसे ज्यादा कवि है, इन सबसे ज्यादा उनके पास पावर है, ऐसी जात को तुम एक छोटे से गोले में समाने की बात कर रहे हो। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अन तुमिन बिल्लाह, नंबर एक मोमिन जब कहलाओगे, जब अल्लाह पर ईमान हो। वो वाक्य भी मैं बताता हूं जो साइंसदान ने कहा। वो ये कहता था कि वो यूरोप ममालिक में रहता और वहां पर लेक्चर देता, प्रोफेसर था। लेक्चर देते देते उसका उनवानी ये बन गया था कि अल्लाह नहीं है, नाउज़ बिल्ला। उसका कहना ये था कि बंदे ऐसे ही पैदा होते हैं, मर्द और औरत बनते हैं, आते हैं, जिंदगी गुजारते हैं, चले जाते हैं, बात खत्म हो जाती है। अब इस बात पर जिस आदमी का लिटरेचर ही और उनवान ही ये हो कि अल्लाह नहीं है, तो जाहिर सी बात है उसके अंदर शैतान ने कितना बड़ा घर बना रखा होगा जो 300 साल से यही मेहनत कर रहा है। कितने ईमान वालों का ईमान उसने डगमगा दिया, यानी ईसाइयों को उसने दहरिया बना दिया, कितने कच्चे ईमान वालों को उसने दहरिया बना दिया, कोशिश कर रहा था वो। जो भी बंदा आता उससे यही सवाल करता, बताओ अल्लाह है तो तुम्हारे पास दलील क्या है, अल्लाह को हमने तो देखा नहीं है, लिहाजा जन्नत और जहन्नम पर हम कैसे यकीन कर लें। अब एक मर्तबा वो ये कहता है कि मैं अपने घर पर आया हुआ था और मेरे जो सब्जी देने वाला एक आदमी था, जो रोजाना उधर से गुजरते उनको सब्जी देते हुए जाते, एक सब्जी देने वाला जो मुसलमान था और पंजगाना नमाजी था। अब वो साहब जब रोजाना सब्जी देते तो ताल्लुकात तो हो गए, मेरे पास तो इतना वक्त नहीं होता कि उससे गुफ्तगू करें, लेकिन एक दिन मेरे दिल में ये ख्याल आ गया और मैंने उससे कहा कि जनाब अगर आपके पास फुर्सत हो तो मेरे साथ आप चाय पी लें, सब्जी वाले से कहा। अब उसने कहा कि ठीक है मेरे पास भी वक्त है, जल्दी से चाय बनवा लें आप। अच्छा, ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा काबिल होते हैं, बड़े पंक्चुअल भी होते हैं, वक्त के बड़े पाबंद। उन्होंने कहा ठीक। अब जैसे ही वो साहब बैठे, एक नॉर्मल मुसलमान पंजगाना नमाजी, जाहिर सी बात है बहुत ज़्यादा इल्म तो उसके पास नहीं होगा। अब उन्होंने उनसे वही बात छेड़ दी कि अल्लाह नहीं है, नाउज़ बिल्ला। छेड़ते रहे, बात होती रही। वो कहते हैं कि साहब मैं जवाब देता रहा वो बंदा भी कि नहीं, अल्लाह की कुदरत ये है, अल्लाह की कुदरत ये है, अल्लाह की कुदरत ये। कहते मेरी समझ में ही नहीं आया। फिर उसके बाद वो चलते चलते एक शोशा छोड़ करके गया जिसने मेरी ज़िंदगी को बदल करके रख दिया। उसने ये कहा कि आप ये कहते हैं कि अल्लाह नहीं है, इसलिए आप कहते हैं कि मैं कोई धर्म भी नहीं मानता, मुसलमान इस्लाम नहीं, कोई भी धर्म नहीं मानता। और कहते हैं जब हम अल्लाह को नहीं मानते तो मरने के बाद जन्नत है, जहन्नम है, हिसाब और किताब होगा, ये सारी बातें होंगी। जब अल्लाह को नहीं मानते तो इन सारी बातों को भी मानना जरूरी नहीं, लिहाजा जब अल्लाह नहीं है तो कोई सजा नहीं है, अल्लाह नहीं है नाऊज़ु बिल्लाह तो कोई जन्नत भी नहीं है, क्योंकि ये सब चीजें बात की हैं। पहला मुद्दा तो भगवान या अल्लाह के होने और ना होने का है, सवाल हो गया। अब उन्होंने जाते जाते जो जवाब दिया, उन्होंने कहा कि सर एक बात बस मैं कहना चाह रहा हूं। कहा बताइए क्या कहना चाह रहे हैं। कहा आपके मुताबिक अल्लाह नहीं है, इसलिए ना जन्नत है और ना जहन्नम है। मेरे मुताबिक अल्लाह है और जन्नत भी है, जहन्नम भी है, अच्छे कामों का बदला मिलेगा और बुरे कामों की सजा मिलेगी।
अब आप फर्ज कीजिए आपका भी इंतकाल हो गया, मेरा भी इंतकाल हो गया, और कल कयामत में अगर नाउज बिल्ला अल्लाह नहीं है मरने के बाद, तो तुम और मैं बराबर, क्योंकि ना तुम्हारा हिसाब होगा ना मेरा हिसाब होगा, बराबर हो गए ना। ऊपर जाकर के जब तुम्हारा मुआवजा नहीं होगा, तुम्हारे गुनाहों की पकड़ नहीं होगी, तो मेरे भी नहीं होगी, लिहाजा बराबर सराबर छूट जाएंगे। लेकिन अगर अल्लाह निकला और उसकी जन्नत निकली और उसका अजाब निकला, तो ऐसी सूरत में बताओ मेरे पास तो ईमान है अल्लाह पर, जन्नत के लिए मैंने काम भी कर रखे हैं, मैं तो निकल जाऊंगा। रहा तुम्हारा, तुमने तो अल्लाह को माना ही नहीं था, बताओ फंसेगा कौन? बोले साहब इस सूरत में तो मैं फंसूंगा। उनने कहा कि अब ये बताइए मानने में फायदा है या ना मानने में फायदा है, क्योंकि अगर मानने के बाद अल्लाह निकला तो बच जाओगे, और अगर अल्लाह है और तुमने नहीं माना तो आखिरत में फंस जाओगे। इस एतबार से अल्लाह हो या ना हो मैं तो निकल जाऊंगा, लेकिन आप फंस जाएंगे अगर अल्लाह निकला तो। अब उनके दिमाग में बात आ गई, बोले दोनों सूरतों में यानी नेक अमल करने पर ईमान लाने के बाद अगर अल्लाह नहीं है तो ये छूट ही जाएगा, अल्लाह है तब भी छूट जाएगा, और अगर मैंने अमल नहीं किया, ईमान नहीं लेकर के आया और अल्लाह मौजूद हुआ मरने के बाद, तो मैं फंस जाऊंगा, मेरी तो आखिरत तबाह हो जाए। कहते इस जुमले ने कई महीनों तक मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया कि अल्लाह को मानने में ही फायदा है, अल्लाह को झुटलाने में फायदा नहीं। कहते उन्होंने तहरीर में लिखा कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं अकेला नहीं, पूरे खानदान के साथ आज मुशर्रबा इस्लाम हूं, क्योंकि अल्लाह है, उसने अपनी कुदरत के साथ हमें दिखाया है और उसके मौजजात हैं। अगर अल्लाह का निज़ाम ना होता, उसकी कुदरत ना होती, हर मेहनत करने वाला आदमी अल्लाह के करीब होता और उसके पास माल और दौलत होता। अल्लाह का निज़ाम है, ना तो मेहनत पर अल्लाह नवाजता है और ना ही इंसान की सलाहियत पर नवाजता है। वो अल्लाह जिसके लिए फैसला कर दे, माली एतबार से भी उसको गनी करता है और उखरवी एतबार से भी उसको गनी करता है। हर आदमी चाहता है कि मैं बड़ा बन जाऊं, लेकिन सब आदमी बड़े नहीं बन पाते ना। दलील है इस बात की कि कोई कुदरत है जो मेहनत को हल्के सिलो चला रही है, और बाज़ आदमी मेहनत नहीं करते बड़े बन जाते हैं, चाहे वो इल्म में बड़े हो या पैसे में बड़े हो। इसका मतलब अल्लाह, कोई ताकत है जो इस बंदे को आगे बढ़ा रही, उसी ताकत का नाम अल्लाह है। उसे मानो कि अगर सो रहे हो तो नहीं मालूम जिंदा उठोगे या मर जाओगे। अगर तुम कारोबार कर रहे हो, नहीं मालूम कि तुम्हारा कारोबार तरक्की याफ्ता होगा या नहीं होगा। ये सारी बातें इस बात की अलामत है कि उस कुदरत को मानो जिसको इस्लाम कहता है अल्लाह है। अंतुमिन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि, अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया अगर मोमिन कहलाना है पहले अल्लाह की जात को हक हो मानो, नंबर दो मलाइका को मानो। एक साहब कहते हैं कि साहब फरिश्ते तो कोई चीज नहीं है। वो क्या कहते हैं, हमने तो देखे नहीं कोई फरिश्ते। क्या साहब जो चीज देखोगे बस उसे ही मानोगे? हम यहां पर बैठे हुए हैं, हमने जापान के शहर तो नहीं देखे, ना हमने जापान देखा, लोगों से सुना ही है ना। अब बताइए जापान है या नहीं है? है, लेकिन क्या हमने देखा फिर माना? हमने सुनकर के माना। दुनियावी लिहाज से तो आप बहुत सारी चीज़ें सुनकर मान लेते, और वो नबी आखिरुज़्ज़मान मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस पर सिद्क और सच्चाई की इंतहा होती है, जब वो ज़ात कह रही है कि अल्लाह भी है, फरिश्ते भी हैं, उसका हुक्म भी है, उसकी जन्नत और जहन्नम भी है, फिर हमें एतकाद और ईमान क्यों नहीं है? अगर थोड़ा बराबर रत्ती बराबर भी फरिश्तों पर अगर ईमान डगमगा गया कि फरिश्ते हमने देखे नहीं इसलिए हम मानते नहीं, समझ लो आप कभी जिंदगी में मोमिन नहीं बन सकते हो। वह कुतुबी ही व रसूली, सारी किताबों को मानना पड़ेगा बहैसियत अल्लाह की किताब के, रसूलों को मानना पड़ेगा और अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान लाना पड़ेगा। कई लोगों को कहते हुए सुना है कि साहब तकदीर तो कोई चीज नहीं, बंदे करते हैं हो जाता है, नहीं कोशिश करते नहीं होता, तकदीर वकदीर कोई चीज नहीं। अब ईमान वाले और गैर ईमान वाले में आप फर्क कर लें। अगर आप अब तक किसी की बात आपने सुनी थी कि तकदीर कोई चीज़ नहीं है, बंदा तकदीर अपने हाथ से लिखता है, तो समझ लीजिए ये उन बातों में से है जिन बातों को बगैर समझे मानना लाजिम है। ईमान की तारीफ मैंने की, ईमान का मतलब है बगैर समझे बगैर सोचे बगैर देखे मान लेना ईमान है, दलाइल की रोशनी में मानना ईमान नहीं है। अगर आपने ये कह दिया कि तकदीर अल्लाह की तरफ से नहीं होती है,
तो आपका ईमानी सर्टिफिकेट अल्लाह के नबी ने रद्द कर दिया। आप जिंदगी भर सजदे करते रहे लेकिन अपने आपने अंतुमिना बिलकद्र खैर ही व शर ही, यानी अगर अल्लाह की तकदीर और बनाए हुए लिटरेचर को अगर तुमने नहीं माना है, तुम कहते हो तकदीर बंदा खुद लिखता है, समझ लो तुम्हारा ईमानी सर्टिफिकेट कैंसिल और आज से तुम्हारा ईमान तुम्हारे सीने से सलब हो गया। छोटी बात नहीं है, ईमान के अज्जा में से है ये सवाल। अब आपको तीसरा सवाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया, दो मिनट में बात पूरी करूंगा और दो सवाल हमारे रह जाएंगे। वो साहब सवाल करते हैं अखबिरनी अनिल एहसान, आप ये बताइए एहसान क्या है। भाई अब तक तो ये सुना था हमने कि एहसान एक नाम होता है, जो इस बंदे का रख दिया तो एहसान भाई हो गए, फला बंदे का रख दिया तो एहसान चचा हो गए, इसके अलावा एहसान के बारे में हम नहीं जानते। फरमाया कि एहसान इबादात के अंदर एक मर्तबा है, एक मर्तबा है और वो दो चीज़ों के दरमियान है, नंबर एक मुशाहदा, नंबर दो मुराकबा। आपने बहुत सारे अहलुल्लाह को देखा होगा, वो बैठ करके सर नीचे करके अल्लाह को याद करते हैं, उसको कहा जाता है मुराकबा। और एक होता है मुशाहदा, यानी अल्लाह को हम देख रहे हैं, अल्लाह ये है, अल्लाह ये है, अल्लाह ये, अल्लाह हर बंदे में अल्लाह नज़र आता है, हर चीज़ में अल्लाह नज़र, इसको कहते हैं मुशाहदा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मुहसिन अगर आपको बनना है तो सबसे पहला काम यह है कि आप जब इबादत करो कअन्नका तराहू फइल्लम तकुन तराहू फइन्नहू यराक, कि सबसे पहला काम यह है कि तुम्हारे दिल में अल्लाह इतने करीब आ जाए, इतने करीब आ जाए कि जब भी किसी चीज़ को देखो तो तुम्हें लगे यहाँ अल्लाह है, जब किसी हराम चीज के करीब जाओ तो तुम्हें महसूस हो जाए कि हमें छूना नहीं है क्योंकि यहां अल्लाह है। अगर किसी जगह पर मस्जिद में खड़े हो जाएं, नमाज की नियत बांधी है तो आपको लगे कि सामने मेरे अल्लाह है, यानी मैं अल्लाह को देख रहा हूं। अब ये बताइए, ये तसव्वुर अगर किसी को आ गया जो कि अहलुल्लाह की बहुत बड़ा मर्तबा है, बताइए ऐसा आदमी कोई गुनाह कर पाएगा? छोटा सा गुनाह भी नहीं होगा। जिसे पता हो कि सामने डंडा और सामने फूल दोनों रखे हुए हैं, एक रत्ती बराबर गुना नहीं होगा। ये मर्तबा नबियों को तो हासिल है और औलिया अल्लाह की बड़ी कैटेगरी जो है उनको ये मुशाहदे का मर्तबा हासिल होता है। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर ऐसा ना कर सको तो ये ज़रूर समझो इबादत में कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है, यानी अगर तुम ये ना समझो कि मैं अल्लाह को देख रहा हूँ तो कम से कम ये समझो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। अब जब अल्लाह हमें देखेगा तो यकीनन कोई गुनाह हमसे नहीं हो पाएगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें पक्का और सच्चा मुसलमान बना दे, पक्का और सच्चा मोमिन बना दे, अल्लाह पाक पक्का और सच्चा हम सब को मुहसिन बना दे, क्योंकि ये बुनियादी चीज़ें थीं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल और जवाब की शक्ल में अता फरमाई हैं। आगे की दो बातें हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ओर रह गई हैं, वो आइंदा हफ्ते अदा होंगी। अल्लाह तबारक व तआला हमें बातों को समझने की और उन पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन।